हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। गाइस, मॉर्निंग का टाइम है। मैं स्टार्ट कर रही हूँ पूजा। उसके बाद मैं ब्रेकफास्ट बनाऊंगी और उसके बाद आज उनको कहीं जाना भी है और आपको पता चल जाएगा हम कहाँ जा रहे हैं। तो फिलहाल पूजा स्टार्ट करते हैं, उसके बाद ब्रेकफास्ट बनाऊंगी। यहाँ पे मैं नहा धो के आ गई थी, तो मॉर्निंग का टाइम है, मैंने नहा लिया था। तो मैं पूजा स्टार्ट कर रही हूँ। होता है ना, सुबह सुबह आप सुबह के टाइम पे आप मतलब ईश्वर का नाम लेके अगर दिन की शुरुआत करो तो मन को बहुत शांति मिलती है और अच्छा लगता है। करना चाहिए सुबह शाम पूजा। तो यहाँ पे एक्चुअली ना मंदिर का कोई पर्टिकुलर स्पेस बना नहीं हुआ था, तो हमने इस तरीके से यहाँ पे मंदिर सेट कर लिया हुआ है। होता है ना, अब नहीं है तो फिर अपना, हमें तो अपना कल्चर करना ही है। मन में श्रद्धा मैटर करती है, आप कैसे भी करें वो चीज़ मायने नहीं रखता। तो मैं पूजा कर ले रही हूँ। यहाँ पे मेरे दोनों बच्चे भी बैठे हुए हैं, पूजा कर रहे हैं। वो भी सुबह शाम श्लोक वगैरह पढ़ते हैं, उन्होंने कुछ लर्न किए हुए हैं। फिर मैं यहाँ पे आ गई हूँ किचन में ब्रेकफास्ट बनाने के लिए। ब्रेकफास्ट में मैं बना रही हूँ सेवई उपमा। सेवई उपमा इसको मैं पहले रोस्ट कर लेती हूँ इस तरीके से। और यहाँ पे मैंने मसाले घोल के रखे हुए हैं और प्याज, सॉरी एक्चुअली प्याज तो आज में है नहीं, तो मैं काटा नहीं हुआ है। मैंने मसाले घोल के रखे हुए हैं और टमाटर काटा हुआ है। टमाटर को मैंने अच्छे से भून लिया हुआ है। अब मैं इसमें मसाले डाल दूँगी। मसाले इस तरीके से घोल के डालने से ना तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है, टेस्ट एनहेंस हो जाता है। सब्ज़ी वगैरह या किसी में भी आप डालो तो अच्छा लगता है। और इसमें थोड़े मसाले रह गए थे तो मैं इस तरीके से पानी डाल के इसको डाल लूँगी और अच्छे से चला लूँगी इसे इस तरीके से। थोड़ा सा सब्ज़ी बीन्स वगैरह डाल लिया था मैंने, बीन्स और मटर वगैरह मैंने ढक्कन रख दिया ताकि सब्जियाँ थोड़ी सॉफ्ट हो जाए। उसके बाद मैंने उसमें सेवई डाल के अच्छे से चला लिया था। थोड़ा सा पानी आप अपनी नीड के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। वैसे ज़्यादा पानी तो इसमें नहीं पड़ता, ज़्यादा आप डालेंगे तो फिर ये हलवा टाइप बन जाएगी, अच्छी नहीं लगेगी खाने में, खिली खिली नहीं बनेगी। तो मैंने थोड़ा सा पानी डाल के इसको चला लिया है। उसके बाद मैं इसमें ढक्कन रख दूँगी। देखिए, देखने में अच्छी लग रही है पर खाने में भी अच्छी लगती है। उसके बाद ये बन के तैयार हो गया था, मैंने बच्चों के लिए लगा दिया। इसमें मैंने पीनट भी डाल दिया, ऊपर से सॉस डाल के इनको अच्छा लगता है। नाश्ता वाश्ता हो गया था हमारा। उसके बाद हमें कहीं जाना भी था, बताया था ना आपको कि कहीं जाना है। एक्चुअली इनके फ्रेंड ने ना इनवाइट किया हुआ है लंच पे, तो वहाँ जाना है। इसीलिए इसके हम रेडी वेडी हो गए हैं, बस निकलते हैं थोड़ी देर में। आप मेरे बच्चों से मिल लीजिए। बोलो बेटा कुछ। Hello friends, my name is Arnav Joshi. I am 10 years old and I am in 5th grade. I study in Erudito Lycées International School and I like drawing. It's my one of the favorite hobby. Meet my brother. Speak. Hello, my name is Manik. मास्टर मानविक जोशी बोलो। Master Manik Joshi. स्पीक लाउड बेटे। Tell everyone. Which class do you study? UKG. Oh, बोलो UKG. Chukiti. हाँ. How old you are? 5 years old. I am 5 years old. बोलो.
I am 5 years old. बाय Bye bye. See Take you. care. You take care. Bye बस bye. अभी मिलते हैं आपसे रास्ते में, कुछ व्यू आपको देखने को मिलेगा। चलिए हमारे साथ बने रहिए। तो हम लोग निकल चुके हैं बाहर। बाहर बहुत ठंडी लग रही है, इसीलिए हमने जैकेट कैरी किया हुआ है, बच्चों ने भी पहना हुआ है। बहुत सर्दी है बाहर, बहुत ज़्यादा सर्दी है बाहर। अंदर तो बिल्कुल पता नहीं चलता, हीटर ऑन होते हैं ना तो बिल्कुल सर्दी का पता नहीं चलता है, लेकिन बाहर निकलते ही बहुत ज़्यादा सर्दी लगने लगती है। हम लोग निकल चुके थे और यहाँ पे देखिए बारिश का मौसम हो रहा है, मौसम बहुत क्लाउडी हो रहा है। बारिश शायद होने ही वाली है, थोड़ी हो ही गई थी बारिश, थोड़ी देर बाद बारिश हो गई थी। हवा चल रही थी ठंडी ठंडी, बहुत ज़्यादा ठंडी थी। आई थिंक 10 या 11 ऐसे टेम्परेचर बहुत डाउन। तो हम लोग यहाँ पे निकल चुके थे और देखिए मौसम बहुत अच्छा लगा। हाँ बारिश हो ही गई थी, थोड़ी देर बाद बारिश हो गई थी। देखिए आप देख सकते हैं किस तरीके से ग्लास पे भी रिफ्लेक्शन पड़ रहा है, तो उससे सही से आप नहीं देख पा रहे होंगे, ब्लर दिख रहा होगा।